नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल उत्तराखंड पोल्ट्री। दोस्तों स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। आज जो हमारे चिक्स का है वो है 20वां दिन। और 20वें दिन में जो आज का मैनेजमेंट है ये बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मेन चीज़ आपको दिखा दूँ कि जो 20वें दिन में है तो इन्हें ना फीड ड्रॉपिंग की प्रॉब्लम आ रही है। इनका देखिए फीड अगर आप मैं दिखाऊँ आपको तो कुछ ये इस तरह की ड्रॉपिंग कर रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो जो इनकी फीड आ रही है इनकी ड्रॉपिंग में, तो मेन कारण उसके जानते हैं कि यार ये लूज ड्रॉपिंग और ड्रॉप कहते हैं फीड को ड्रॉप क्यों कर रहा है अपनी बीट में। तो अभी अगर इस साइड के फॉर्म को देखेंगे और उस साइड देखेंगे तो मैं आपको दिखा रहा हूँ कितना ज़्यादा उसमें हो रही है। देखिए ये देखिए इस तरह से ये कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे अभी उसमें है। और ये क्यों होता है ये बता दूं। जब भी डाइजेशन की प्रॉब्लम होती है तो इनका अभी जो डाइजेशन सिस्टम है ये बिगड़ा हुआ है, ठीक है। तभी ये वो ड्रॉप करते हैं, लूज ड्रॉप करते हैं। तो अभी जो ध्यान देना है, मेन ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। ये इनका डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक करना है। और मेन क्या है कि ये क्यों भी होता है ये बता दूं। ये जब आप फिनिशर क्या कहते हैं, सॉरी, आप जब स्टार्टर और प्री स्टार्टर के बीच में वो करते हैं उस वजह से भी अब ये लूज ड्रॉप देखने के लिए आपको मिलता है। दूसरा, अगर आपके चारे की क्वालिटी अच्छी नहीं है जैसा कि इस बार हुआ है, अगर आप चारा देखेंगे तो ये देख सकते हैं ये स्टार्टर है और स्टार्टर एकदम फिनिशर की तरह दिख रहा है। ये एकदम पीला मक्का जैसी लग रही है। तो इस बार क्या है, जो आईबी वालों ने मेरे को चारा दिया है मुझे उसकी क्वालिटी ठीक नहीं लगी। बिकॉज इससे पहले भी मेरे पास स्टार्टर आया था, उसका कलर एकदम अलग था। वो देख के लग रहा था कि स्टार्टर है, उसमें बाजरा हाजा जो भी चीज़ें इनकी मिक्स होती हैं वो मिक्स होके आई थी। बट जो ये वाला है, अगर आप देखेंगे ये वाला फीड है, ये जस्ट डिफरेंट है, ये एकदम जस्ट पीला है। अगर आपने मेरी वीडियो में देखा होगा तो इसमें भी बहुत अंतर होता है। तो जब आपका चारा भी ठीक नहीं होता है, चारे में कोई आपको कमी दिखती है, तो उस वजह से भी ये लूज ड्रॉप करते हैं, ठीक है। और अभी जो चारा है ये जस्ट डिफरेंट है। और अभी अगर एक चीज़ और सुनोगे, इसमें साउंड भी आ रही है ना, किच किच की साउंड आ रही है इसमें। बहुत सारों में से इनमें से किच किच कर रहे हैं, तो किच किच की प्रॉब्लम भी है थोड़े बहुत में। और लूज ड्रॉपिंग की तो भैया बहुत समस्या है इस टाइम पे, क्योंकि इन्होंने बहुत लूज ड्रॉप कर रखा है। और इस साइड को तो कम किया है, इस साइड को इन्होंने ज़्यादा किया है। अब इस साइड ज़्यादा करने का क्या रीज़न है ये भी बता देता हूँ। ये ठंडियों के दिन में ना, जैसे अभी ये चिपक के बैठे हैं, रात में और ज़्यादा बैठते हैं। तो रात में जब ये है ना, तो ये जो लीटर है ये समझ लिए इन्होंने पूरा गीला कर दिया है। और ये देखिए ये लूज ड्रॉप देखिए, इनकी इनकी बीट जो है इसमें पूरा फीड आ रहा है अगर आप देखेंगे। तो इससे क्या होगा, आपका एफसीआर बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकता है, ठीक है। ये अगर फीड आ रही है आपकी ड्रॉपिंग में तो आपका एफसीआर ये पूरा का पूरा बिगाड़ देगी। तो इसे जल्द से जल्दी पहले ठीक करना है। तो ये देखिए अभी भी देखिए सारे के सारे ये ये सारे के सारे अगर आप देखेंगे किस तरह की बीट कर रहे हैं। तो ये एक कल ही से हो रखा है मेरे ख्याल से ज़्यादा, क्योंकि इससे पहले तो इतना नहीं था। और ये फीड की प्रॉब्लम भी हो सकती है। बाकी इस साइड क्या करेंगे हम, इस साइड पूरा का पूरा ये लीटर को ठीक करेंगे, ठीक है। ये पूरा जो गीला है इसे मैं पूरा चेंज कर दूंगा, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा गीला हो गया। और अगर आपका फार्म गीला है तो उस वजह से भी, ठीक है, ये लूज ड्रॉपिंग कर सकते हैं। क्योंकि ये अगर गीला रहेगा और वो उसमें बैठेंगे, उसमें वो कंफर्टेबल नहीं रहेंगे, उन्हें नीचे से ठंडक फील होगी। और आजकल वैसे भी ठंडे के दिन है तो उससे भी लूज ड्रॉपिंग हो सकती है। बाकी अभी हम क्या दे सकते हैं इन्हें ये मैं आपको बता देता हूँ। अभी हम जो यूज़ कर सकते हैं इनके लिए, हम लीवर यूज़ कर सकते हैं। तो आपके पास जो भी आपका लीवर है आपके पास वो यूज़ कर सकते हैं। बाकी मैं इसमें यूज़ करूँगा ये हेप्टो केयर। तो एक टाइम के पानी में मैं ये हेप्टो केयर लिवर टॉनिक यूज़ करने वाला हूँ इनके लिए। क्योंकि एक बार ये मैंने पहले भी यूज़ करी थी। ये मैंने उस टाइम यूज़ करी थी जब ये प्री स्टार्टर से स्टार्टर में मैंने इन्हें स्विच किया था। तो तब मैंने एक बार ये यूज़ किया था। और अभी जैसी इनकी हालत है तो शाम के पानी में इन्हें मैं ये ज़रूर देने वाला हूँ। और अभी जो मैंने आज के अभी के पानी में दिया है इनके साउंड के उससे, तो मैंने दिया है ये है आईबी का न्यूरो BH। और ये
इनकी जो साउंड आ रहा है, साउंड के लिए मैंने ये दिया हुआ है, जो चिक चिक की अब आप आवाज सुन रहे हैं, तो उसके लिए मैंने ये यूज किया हुआ है। और ये भी जब तक का इनकी साउंड ठीक नहीं होती है तब तक मैं इसे यूज करूंगा। ठीक है। इसमें एंड्रोफ्लोक्सासिन है और ब्रोमो हेक्सासिन है। तो ये बहुत ही अच्छा एक सॉल्यूशन है। और जब भी ये मतलब साउंड की प्रॉब्लम आती है, बोले कि एक्वालाई की प्रॉब्लम आती है, तो उस टाइम पे आप इसे यूज कर सकते हैं। तो ये मैंने पहले भी यूज किया था, और अब मैं ये 20वें दिन में यूज कर रहा हूँ। ठीक है। तो देखते हैं 20वें दिन क्या रिजल्ट रहता है। 20वें दिन में इसे यूज करके इसकी साउंड जाती है नहीं जाती है, कोशिश करेंगे जाए, क्योंकि इसके लिए ऑलमोस्ट यही वो होती है। और मोडालिटी अभी तक का ऐसी कोई मोडालिटी, ह्यूज मोडालिटी नहीं है कि ये बीमार पड़ गए और बहुत ज़्यादा मोडालिटी हुई हो। ऐसी मोडालिटी नहीं है अभी। बट इस चीज़ का ध्यान दें, मोडालिटी होने से पहले आप ये सारी चीज़ें ठीक कर लें। कुछ भी मतलब ऐसा नहीं है कि आप जब भी बीमारी हो रही है पूरी तरीके से, ये मतलब काफ़ी मोर्टेलिटी हो गई उसके बाद आप ट्रीटमेंट स्टार्ट करें, ये नहीं होना चाहिए। आपको जैसे ही लग रहा है कुछ आपको गड़बड़ लग रही है, उसी टाइम से आप दवाई स्टार्ट कर दीजिए, जैसे कि मैंने करी है। अभी मैंने इनमें साउंड थी, अगर आप गौर से सुनेंगे चिक चिक की आवाज़ इनमें आ रही थी, तो मैंने आज मॉर्निंग के पानी में इन्हें दे दिया है। ये दवाई दे दी है, किच किच की दवाई दे दी है। ठीक है। जो मैं लगभग 3 दिन इन्हें दूंगा जब तक इनकी आवाज़ नहीं जाती है। ठीक है। और अगर 3 दिन के अंदर भी नहीं गई तो और भी ज़्यादा दिन दे सकता हूँ, 5 दिन तक का मैं इनका वो कर सकता हूँ। और उसके बाद दूसरा इसका करना है उपाय, जो भी ये ड्रॉप कर रहा है, लूज ड्रॉप कर रहा है, इसका करना है, इसको मतलब हमने ठीक करना है। और बाकी यार मेन क्या है, अगर ये ऐसा ही रहेगा, अगर ये लूज ड्रॉप करते रहेंगे, तो भैया जो हमारा अच्छा खासा एफसीआर चल रहा था ना, वो पूरा बिगड़ जाएगा। इनका ये फीड खाना होगा और ड्रॉप करना होगा, उस फीड से इन्हें कोई भी प्रॉफिट नहीं मिलने वाला है, कोई भी इनका वेट में इनका अंतर नहीं आएगा। ये ऐसा ही करते रहेंगे, सेम चलते रहेगा और इन्हें कोई भी नहीं होगा। और ये जितना इनका एफसीआर है, जितना इनका वेट है उतना ही रहेगा और आपका एफसीआर भागता रहेगा। तो इसके ठीक करना है, क्योंकि कल जो दिन है, कल 21वां दिन है और ये तीसरा वीक हो जाएगा हमारे बर्ड्स को, हमारे चिक्स को। तो हमें इनका वेट भी करना है कि ये तीसरे हफ्ते में किस तरह का हमें बॉडी वेट दे रहे हैं, और ये बहुत ज़रूरी है। जैसे कि दो फर्स्ट वीक 7 दिन का, 14वें दिन का काफ़ी अच्छा हमारा बॉडी वेट आया इनका। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि इनका अभी भी इस बार भी अच्छा बॉडी वेट आना चाहिए। तो इसलिए फटाफट से इनको मेडिसिन देते हैं। और ये भूसी में क्या करूँगा, ये वाली भूसी में मैं और भूसी डालूंगा, क्योंकि ये पूरी की पूरी खराब हो गई है। अगर आप देखेंगे इन्होंने इतना इसे गीला कर दिया है। और एक इसका पक्का रीज़न ये भी हो सकता है कि गीले होने की वजह से भी करते हैं। ठीक है। वहाँ को भी है बट वहाँ को फार्म गीला नहीं है, ये इतने हिस्से तक गीला है। तो क्या करेंगे, इसमें और भूसी डाल के इस भूसी को ठीक कर देंगे हम। थोड़ा सा इसमें पहले चूना डाल देंगे नीचे नीचे हल्का सा, ताकि चूना इनके उसमें ना जाए, और उसके ऊपर से हम इसमें पूरी फीड वो कर देंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ठीक है। और अगली वीडियो में, कल की वीडियो जरूर देखना, हमारे 21वें दिन में कितना बॉडी वेट आ रखा है, और ये जानने के लिए मैं भी एक्साइटेड हूँ। आई होप आप लोग भी एक्साइटेड होंगे कि 21 दिन में यार कितना बॉडी वेट आता है। तो कल की वीडियो भी मत मिस करना। अभी आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, इसमें कोई भी इन्फॉर्मेटिव जानकारी आपको लगी हो, तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हैं। और इसी तरह की मेरी वीडियो आते रहेंगी। और आज की बस वीडियो में इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे कल। कल होगा हमारा 21 डे और कल हम करेंगे इसका बॉडी वेट। तब तक के लिए आज की इस वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और गुड नाइट।